मेक्सिको कार शोरूम में हुई फायरिंग, 10 लोग मारे गए और 9 लोग हुए घायल। अटैक एनसेनाडा में रेसिंग इवेंट के दौरान हुआ। एक वैन से गनमैन ने गैस स्टेशन के पार्टिसिपेंट्स पर गोली चलाई। कई अथॉरिटीज इंक्लूडिंग पुलिस, मेराइन्स एंड इमरजेंसी सर्विसेज ने इस सीन पर जवाब दिया और स्टेट के अटॉर्नी जनरल ने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेट ग्रुप फॉर्म किया है इस इंसिडेंट की इन्वेस्टिगेशन के लिए, और इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है।